तो दोस्तों डेली प्रेडिक्शन में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे 17 ऑफ मार्च की एनर्जी किस तरह की होने वाली है, यानी कल की एनर्जी किस तरह की होने वाली है। आज की वीडियो ऑलरेडी चैनल पे है, जब आपको वक्त मिले तो ज़रूर देखें। और आई एम ट्राइंग टू ब्रेक द वीडियोज़ इन मल्टीपल पार्ट्स। मैं वीडियोज़ को 3 पार्ट्स में ब्रेक कर रही हूँ, जहाँ पे पहला मैसेज जो है वो जर्नल मैसेज है सबके लिए, इंडिया और वर्ल्ड के लिए अलग वीडियो में डाल रही हूँ। और द मैसेज जो ऑरेकल से है और जो चार्म से है वो अलग में डाल रही हूँ, सो दैट you guys it is easy for all of you to watch the videos। अपने टाइम के हिसाब से छोटी छोटी वीडियोस जो हैं, क्लिप्स जो हैं, वो आप आराम से देख पाएं। सो आई होप दैट इज वर्किंग फाइन विद यू, और वो इस वीडियो में भी ऐसा ही होगा। सो लेट्स जस्ट सी व्हाट इज द एनर्जी ऑफ 17th ऑफ मार्च। क्या होने वाला है 17th ऑफ मार्च को, एंड हाउ विल दिस एनर्जी फ्लो विद ऑल ऑफ अस। ओके, सो पहले पर्सनल, देन इंडिया एंड वर्ल्ड, एंड देन oracle message, and so let's see what is the oracle message for the 17th of March 2022. Okay, so I have taken cards। यहाँ पे मैंने डायना कूपर के एटलांटिस कार्ड्स लिए हैं। सो लेट्स सी कि oracle मैसेज क्या है, और इसमें मैं सुशांत का मैसेज भी इसी में आई विल कवर। सो लेट्स सी oracle मैसेज क्या है फॉर 17th of March 2022। 17th March 2022, what is that we need to know? Okay, we have a message. Beautiful divine essence, that's the message। और ये मैसेज जो है ये बोलता है, drawing this card suggests that you return to basics and examine who you truly are. Allow your divine essence to guide you. Innocence is the highly evolved state which allows you to be natural, joyful, and at one with your higher self. Your guidance is to be yourself. Be true to yourself. Isn't that in sync with what came first? कि अपने आप को रियलाइज़ करो, अपने आप की एनर्जी के साथ, अपने डिवाइन एसेंस के साथ कनेक्ट करो। बिकॉज जब आप अपने डिवाइन एसेंस के साथ कनेक्ट करते हो, आपका ऑरा क्लीन होता है, आपकी एनर्जीज क्लीन होती हैं, और आप अपने हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट करते हो, एंड दैट इज़ व्हेन यू आर एबल टू सी और नो हु यू ट्रूली आर। आई एम गोइंग टू टेक वन मोर कार्ड आउट। 17th March 2022, okay, and I got it very smoothly, number 30. So this is like 31 and 30. Contentment. This card suggests that it is time to experience a well-deserved feeling of satisfaction. Accept yourself as you are and acknowledge all your good qualities and gifts. Then breathe in quiet contentment. This will enhance your feeling of well-being and attract more harmonious situations to you. Be content as you are. ब्यूटिफुल। दोनों ही कार्ड्स जो है ना, यू सी दिस स्पाइरल एनर्जी, दोनों ही कार्ड्स ब्यूटिफुल सेम मैसेज बोल रहे हैं। कनेक्ट विद योर रियल सेल्फ। हु आर यू रियली, हु यू आर रियली, एंड व्हाट यू वांट टू बी रियली। आपकी एक्चुअल स्टेट क्या है, आपकी एक्चुअल इनोसेंस क्या है, आपकी एक्चुअल एसेंस क्या है। और 17th आपको हेल्प करेगा उस एसेंस को समझने में, और अगर आप उस एसेंस को समझते हो, यू विल फील वेरी वेरी कंटेंट। सो लेट्स सी व्हाट सुशांत वांट्स टू गिव फॉर द एनर्जी ऑफ 17th March। What to say? Okay, so here, oh god, so we have Queen of Wands as a first card, and there is Judgment। ना आज अभी तक दिन शुरू ही हुआ है, 9 बजे हैं सुबह के, तो आई हैव नो आइडिया कि आज के दिन में क्या होने वाला है, और जो कल हमने देखा है वहाँ पे एक्शन हो रहा है नहीं हो रहा है। बट आई डू सी कार्ड्स आर वेरी क्लियर। they kind of show that Queen of Wands is really scared now। The person who's involved in this, she is having sleepless nights, क्योंकि उसको पता है कि किसी भी वक्त वो डिसीजन, वो जजमेंट उसकी तरफ आ सकती है, किसी भी वक्त अथॉरिटीज़ उसकी तरफ आ सकती हैं, किसी भी वक्त डेट कैन कम अलाइव, किसी भी वक्त वो रिन्यूअल और वो कम्युनिकेशन और वो डिसीजन जो है वो आ सकता है। एंड इट फील्स लाइक शी इज़ हैविंग दो स्लीपलेस नाइट्स, एंड इट फील्स लाइक देयर इज़ अ हाई चांस ऑफ दैट कमिंग ऑन ऑन 17th ऑफ मार्च। तो आज 16th है। अगर आज की एनर्जी में एजेंसीज से कुछ भी कम्युनिकेशन आती है, तो दैट मीन्स दैट देयर इज़ अ फास्टर और स्ट्रॉन्गर एक्शन that is coming on 17th of March। So let's see कैसे चीज़ें flow करती हैं, but the cards are definitely showing it। Let's see what is the charm that we get। 15 March 2022। Okay, so we got quite a few charms। 2 स्नोफ्लेक्स आए हैं, दोनों अलग तरह के हैं, लेकिन जब बहुत सारे स्नोफ्लेक्स मिलते हैं तभी स्नो बनती है। एंड दिस इज 2 स्नोफ्लेक्स हैं, तो आई एम टेकिंग दिस एनर्जी एज 1, रिमूव
all the blockages जो आपने अपने आप पे create की हैं, and build up yourself, right? Get into your essence and build up yourself. और जो भी blockages आपने अपने लिए create की हैं, जो भी snow आपने अपने चारों तरफ create की है, उसको हटाइए, क्योंकि उसको हटा के ही आप चीज़ों को clarity से देख पाएंगे. उसको हटाकर ही you can get into that awakening energy, that beautiful positive energy. क्योंकि यहाँ पे if you see a sparrow is just one step away from the flower. So अगर वो एक step लेगी तो वो flower के पास जा सकती है, right? So this is just one step away from the flower. So I do feel that we are just one step away from that strong energy. और यहाँ पे molar है, और molar wisdom tooth या दाढ़, जैसे भी आप इसको बोलो, बहुत strong होते हैं, chew करने के काम आते हैं, बहुत deep rooted होते हैं, बहुत painful होते हैं जब निकलते हैं. I'm going to keep it here. Something that was deep rooted, something that is deeply into the very very slowly and deeply done. When it is going to be out, it is going to be equally painful. So that's, and I want it to be like that for Queen of Wands, so that she learns her lesson well. Let's see if there is anything else. Wow, this is eagle. This is eagle, and this is eagle waiting, either renewed or waiting to be renewed, right? Or that energy. This is eagle getting new wings. नए विंग्स आ रहे हैं ईगल के, और ईगल जो है वो रेडी हो रही है एक नई उड़ान के लिए, एक नई बिगनिंग के लिए, एक नई एनर्जी के लिए. आई एम गोइंग टू कीप इट हियर, एंड आई एम गोइंग टू टेक जस्ट वन लास्ट फ्रॉम द जो बड़े वाले चार्म्स हैं, द बिगर चार्म्स. Wow, this is heart with wings. Beautiful. Beautiful. Heart with wings. So the heart is flying off now. The energy is such where the heart can actually fly now. The heart has got wings. So beautiful energy. I think that get ready for that flying, because your heart also has wings, and if you allow it to fly, it can really fly. So I'm going to keep it here only. So take care. Bye bye. And if you can, please press the like button and share the video. Thank you. Bye bye.